दोस्तों मेरे पास कॉफ़ी मशीन में लगने वाले दो एसी सोलेनोइड वाल्व हैं। तो दोस्तों जब मैं एक सोलेनोइड वाल्व को मैं एसी सप्लाई देता हूँ, देखिए क्या होता है। ये देखिए ये कट की आवाज़ आ रही है, एक बार कट की आवाज़ आती है लगाते ही। अब मैं दूसरे को देता हूँ, ये देखिए ये आवाज़ नहीं दे रही है आपको। तो दोस्तों आपने कमेंट करके बताना है कि इस सोलेनोइड वाल्व को मैं अगर इसी सप्लाई दे रहा हूँ मैं, तो ये ऐसी आवाज़ क्यों दे रही है, कमेंट करिए।